रहा है, लेकिन बस इसको हेलमेट पहन लेना चाहिए था। ब्लॉग नहीं, बर्थडे है ना। व्हाट्सअप बहुत दिनों के बाद चाचा ब्लॉग बना रहे हैं, क्यों रहा होगा। बहुत दिनों के बाद अभी हाईवे राइड का सोच के आया था, लेकिन बेचारा क्या ब्लॉग है, मैं ब्लॉग नहीं, बर्थडे है ना। एंड अभी ये खर्चा करवा रहा है, पूरा होटल बुक कर दिया है ना। होटल का नाम नहीं पता। मीट आर्यन अभिषेक दाओजी में बाल बड़ा कर रहा है मेरे बाद। सब इसको बर्थडे विश कर दो, है ना। व्हाट्सअप अभी हम लोग झील में बैठे हुए हैं, क्या बोले। क्या बोले, अभी भूख लगा बहुत। देन अब चल रहे रेस्टोरेंट, क्योंकि इतना सुबह और रेस्टोरेंट ओपन नहीं रहता है सारा चीज। चल आजा। मैंने हाईवे राइड सोचा था, अब इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। अंकल का बुलेट को देख रहे हो? एक मिनट साउंड सुनाता हूँ, साउंड सुनो, प्यारा लग रहा है ना। मेरा पनीर चिल्ली है एंड देन ये सबका चिकन चावल। हाँ जी, तो अभी खा पी के राइड पे आ गए। मेरा गला, मैंने वहाँ पानी नहीं पिया, ये कितना देर से यहाँ बैठी हुई है। तो अब हाईवे राइड दिखाते, क्योंकि बहुत देर से बोला था अब हाईवे राइड देखना। अभी बहुत काम भी है ब्रो। जानते हो एक चीज़ बात बताता हूँ। बहुत दिनों बाद आया हूँ ना, थोड़ा सा टाइम लगेगा स्किल खोलने में। R15 से जितना अच्छा लीन कर सकते हो ना, मुझे नहीं लगता कोई और बाइक से कर सकते हो, वो भी इस प्राइस रेंज में और सीसी में। हाँ, और भी चीज़ अच्छाएँ हैं, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। मेरे को जूस पीना था ब्रो, जूस वहाँ मिला नहीं। चल आगे देखते हैं। ठंडा तो बिल्कुल नहीं पी सकता हूँ, कल रात से आई डोंट नो क्यों गला में दर्द है। इससे पहले दर्द उठा था तो आवाज़ ही चला गया था मेरा, क्या बोलो। हाईवे राइड में मैं हाईवे पहुँच ही नहीं पा रहा हूँ। आज मॉर्निंग टाइम का बात है। मैं वैसे बकबक बहुत करता हूँ, लेकिन मेरा आदत है, मैं बात करते रहता हूँ, क्यों परेशान होना। तो यहाँ पे एक फ्रॉग था, इधर से आया। बहुत टाइम उसको मम्मी इधर उधर की नहीं हुआ, इधर से फिर नहीं हुआ। लास्ट में उसको हाथ से हटाना पड़ा, क्योंकि देखो भाई गाड़ी उड़ी चलता है, थोड़ा उधर आ गया पैर, मतलब चक्का उक्का का नीचे, तो फिर दिक्कत है ना ब्रो। सो यही था। आप पकड़ लिए हाईवे, ये है NH। जय बाबा की चालान लगा आपका। लाइसेंस है तो सही बात है, सिर्फ हेलमेट का लगेगा। मेरे को लगता है ओवर स्पीडिंग का डाल देगा। लेकिन अगर आप हाईवे पकड़ रहे हो तो हाईवे में 100 तो क्रॉस करना लीगल है। जहाँ जहाँ अगर लिखा हुआ रहता है, लिमिटर दिया हुआ रहता है। वाह क्या लग रहा है पीछे से, नाइस बाइक है, मस्त लगा देखने में पीछे से, समझे। आ जाए भगाने के लिए तो मज़ा ही आ जाएगा। मस्त भगा रहा है, लेकिन बस इसको हेलमेट पहन लेना चाहिए था तो सही लगता। अब लगेगा रेस।
दो बाइक के बीच। दौड़ा दौड़ा नहीं दौड़ा पा रहा है लगता है वो। प्रो, दिस इज R15 प्रो। वो भी एमटी था, लेकिन R15 के सामने कुछ नहीं बोल सकता है एमटी अपनी जगह। लेकिन एमटी क्या प्यारा बाइक है ब्रो। उसका मॉडिफिकेशन एमटी और एनएस का मॉडिफिकेशन ना मेरा दिल जीत लेता है। जो बोलो एमटी और एनएस का मॉडिफिकेशन जब देखता हूँ ना मैं एकदम क्या बोलूँ, प्यार हो जाएगा तुमको। ऐसा ऐसा मॉडिफिकेशन एमटी इसमें का। इस बाइक पे भी बहुत सारा मॉडिफिकेशन है, लेकिन ये फेयरिंग बाइक है। आप चाह के भी इसका वो लुक और जो पोस्चर होता है ना वो नहीं चेंज कर सकते हो। थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो, लेकिन एमटी और उसका तुम बहुत ज़्यादा लुक चेंज कर सकते हो। एक दो बार तो तेलवेन मिल रहा था इसमें, मिलवल उलवल नहीं ना। बाबा मिलावट वाला से मेरे को बहुत डर है, क्योंकि अपना गाड़ी से मेरे को बहुत प्यार है। माँ बहन करने में हम किसी को नहीं कतराएंगे बाबा गाड़ी के लिए। सब चीज़ से खिलवाड़ हो सकता है, गाड़ी से मत किया करो यार। गाड़ी कितना मेहनत से इंसान लेता है। ये तो खैर 2 व्हीलर है, जिसका 4 व्हीलर था जो 40 लाख का लिया है गाड़ी, 30 लाख का गाड़ी लिया है, उसके बारे में तुम लोग सोचो। थोड़ा खींच के देखते हैं गाड़ी को। तो ये ज़रूरी है ब्रदर। ये देखो कौन डब पी के यहाँ फेंका है साला। दिखता नहीं, चहक गया रहता तो। आजकल के इंसान भी ना। आज ब्लास्ट इतना ज़्यादा है ना विंड का, क्या बोलूँ। दादा उतना जगह था। ये हाईवे राइड को मैं क्या बना दिया आज। चल चल बेटा। देख रहे हो साला क्या ही भाग रहा है, लेकिन जो बोलो मस्त मस्त। पीछे का ये टूट गया उसका लगता है। क्या ही भाग रहा है ब्रो, क्या ही भाग रहा है। डेंजर। क्या ही पावर है। ये सब में ना करने में क्लच प्लेट बहुत खाता है ब्रो। अब मार्केट में आएगा रिएक्शन। क्या ही भगा रहा है, क्या ही भगा रहा है। वाह मेरे को आगे नहीं जाना है, क्योंकि मेरे को रिएक्शन लेना है ब्रो। देख रहे हो क्या ही पब्लिक मुड़ के देख रहा है। गाली भी दे रहा है, कोई भरोसा नहीं। बी इन योर लिमिट। ज़्यादा आगे निकल गया था।
मेरे को ये ऑफ करने दो। मज़ा आ गया राइड करने में साथ में। वाह, ये होता है प्योर एग्जॉस्ट का साउंड। ओ सोचा था मार्केट में रिएक्शन लूँगा। चल चल, चल तू कट ले इधर, हम चलते हैं इधर। अच्छा, तुमको इस बाइक का राइड चाहिए तो बस लिख दो NS 200।